हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऑल इन वन में। तो मैं आज बना रही हूँ सनसेट एक्रेलिक पेंटिंग। तो शुरू में हम कैनवास के चारों तरफ मास्किंग टेप से बॉर्डर लाइन बनाएंगे। उसके बाद बीच में हम सन का वो लुक्स देने के लिए सर्कल शेप का मास्किंग टेप वहाँ बीच में यूज़ करेंगे। और पेंटिंग के ऊपरी हिस्से पे येलो लाइट शेड लेके अच्छे से नाइफ से ब्लेंड करेंगे। और राइट कॉर्नर और लेफ्ट कॉर्नर में थोड़ा थोड़ा ऑरेंज कलर लेके वहाँ भी अच्छे से ब्लेंड करेंगे। और सन के आसपास के हिस्सों में थोड़ा सा डार्क ऑरेंज कलर लेके वहाँ भी अच्छे से मिक्स करेंगे, ताकि जो सन का लुक्स है वो सनसेट का जो लुक्स है वो प्रॉपरली आए। और वहाँ अच्छे से मिक्स करके उसके बाद हम थोड़ा थोड़ा ब्राउन कलर लेके थोड़ा सन के ऊपरी ऊपरी हिस्सों में लगाएंगे, ताकि ये थोड़ा वो सनसेट के जो टाइम होता है उस वक्त का जो थोड़ा लाइट और डार्क जो शेड दिखती है वो प्रॉपरली दिखे। इसलिए थोड़ा ब्राउन कलर यूज़ करके सन के आसपास अच्छे से ब्लेंड कीजिए। और उसके बाद सन के ऊपर क्लाउड को लुक्स देने के लिए थोड़ा येलो कलर का वाइट शेड लेके ऊपर थोड़ा हमने लगाया है। और हम यहाँ पे लेक बना रहे हैं, तो सन को उधर पीछे डूबते हुए दिखाने के लिए सन के आगे हम झाड़ियाँ बना रहे हैं ब्लैक कलर यूज़ करके। ऐसा करने से जो बीच में जो झाड़ियाँ रहेंगे तो हमें लगेगा कि हाँ सूरज डूब रहा है। हाँ, तो देखिए अभी भी लग रहा है ना कि सूरज डूब रहा है। और इसके बाद हम लेक बना रहे हैं, तो हमें रिफ्लेक्शन तो बनानी ही पड़ेगी। तो हम यहाँ पे रिफ्लेक्शन के लिए हम लाए हैं वाइट कलर और येलो कलर लेके मिक्स करके राइट में और लेफ्ट में लगाएंगे। और बीच में हमने वाइट कलर लिया है, क्योंकि वहाँ ऊपर सन है, तो सन का रिफ्लेक्शन थोड़ा ब्राइट वाइट होता है, तो हमने वहाँ पे वाइट लगाया है। थोड़ा अच्छे से इधर उधर ब्लेंड करके हम और उसके बाद वो आसमां का रिफ्लेक्शन लेक में आ रहा है, तो फिर हमने आसमां में जो कलर लगाए उसका थोड़ा सा ब्राइट शेड लेके हमने थोड़ा थोड़ा लगाया है, ताकि आसमां का रिफ्लेक्शन नीचे लेक पे प्रॉपरली दिखे। हाँ, तो हमने अच्छे से ब्लेंड कर दिया है। और उसके बाद लेक है, तो हमें उसमें पानी जैसा लुक्स देना होगा। तो हमने पानी जैसा लुक्स देने के लिए थोड़ा डार्क ऑरेंज कलर लेके थोड़ा थोड़ा लाइनिंग बनाया है, ताकि वो प्रॉपरली पानी जैसा दिखे। और जो बीच में हमने वो लेक का बॉर्डर बनाने के लिए मास्किंग टेप यूज़ किया है, उसे हम फेंक देते हैं। और बीच में वो सन का रिफ्लेक्शन अच्छे से बनाने के लिए लाइट येलो कलर को लेके थोड़ा थोड़ा लगा रहे हैं। और वाइट शेड का भी लेके थोड़ा थोड़ा लगा रहे हैं। और राइट साइड में छोटा सा ब्रिज बनाने के लिए हमने ब्लैक कलर का यूज़ किया है। और पानी में थोड़ा सा ब्रिज का वो शैडो आ रहा है, तो वो ब्लैक कलर का थोड़ा सा वाइट शेड यूज़ कर रहे हैं। और हमने वहाँ पे छोटा सा नाव बनाया है, तो वहाँ पे हमने ब्लैक कलर यूज़ करके छोटा सा नाव बना लिया है। अब हम लेके आगे की साइड में घास और झाड़ियाँ बनाने के लिए ऑरेंज डार्क से लेके छोटा छोटा घास बना रहे हैं। और उसके ऊपर हम थोड़ा ब्लैक कलर का फिर घास बनाएंगे, ताकि आगे से देखते वक्त प्रॉपरली वो घास जैसा देखे। उधर की साइड से शैडो आ रही है, तो घास भी ब्लैक ही कलर की दिख रही है।
मोटे मोटे बनाए हैं अभी, ताकि और ज़्यादा घास जैसे दिखे। और हम फिर थोड़ा पत्ते वाला घास बना रहे हैं, पत्ता के साथ इस और ज़्यादा नेचुरल लुक्स आए इसलिए। अब हमारा पेंटिंग बन गया है, तो हम मास्किंग टेप हटा रहे हैं। हाँ, तो आज का पेंटिंग हमारा ख़त्म हो गया है। तो और पेंटिंग वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल पे सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।